हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन है, कोई सा भी मॉडल है और आपको इसमें साउंड को लेके दिक्कत आ रही है, यानी कि आपका जो साउंड है वो वर्क नहीं कर रहा, साउंड नहीं आ रहा। इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करना है, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। सबसे पहली चीज़ है, आप जाइए फ़ोन की सेटिंग्स में, अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। ओपन करने के बाद आपको ये पेज मिलता है। नीचे आइए, एक एक करके आपको मिलेगा यहाँ पे दूसरे या तीसरे नंबर पे साउंड एंड वाइब्रेशन। इस पर टच करो। ध्यान रखिए यहाँ पे आपका जो ऑप्शन है वो साउंड वाले ऑप्शन पे होना चाहिए, वाइब्रेट या म्यूट पे नहीं होना चाहिए। रिंगटोन वाले ऑप्शन में जाइए और यहाँ पे कोई हाई वॉल्यूम की रिंगटोन सेट करिए। कोई ऐसी रिंगटोन नहीं होनी चाहिए जो कि साइलेंट हो या कम आवाज़ की हो। नोटिफिकेशन साउंड पे आप चेक कर सकते हो। यहाँ पर आपको मिलेगा वॉल्यूम, इस पर आइए और यहाँ से आप वॉल्यूम हाई कर लीजिए। ऊपर आपको 3 डॉट मिलते हैं, आप इस पर टच करिए, मीडिया वॉल्यूम लिमिट पे जाइए, इसे आप ऑफ़ कर दीजिए। ध्यान रखिए, ऑफ़ रखिएगा। बैक करिए, फिर से बैक करिए। यहाँ पे नीचे आइए, आपको मिलेगा सिस्टम साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आइए। यहाँ पे आप टच साउंड, वाइब्रेट साउंड सब बंद कर सकते हो। बाकी सेटिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करिए, यानी रीस्टार्ट कर दीजिए। इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। आप अपने फ़ोन में यूट्यूब चला के देखिए, अगर उसमें यूट्यूब वीडियो में आवाज़ नहीं आ रही है तो हो सकता है कि आपके फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो। या आप कॉल करके देखिए, अगर आप कॉल कर रहे हैं और कोई गाना चला रहे हैं, दोनों में आवाज़ नहीं आ रही है, मान लीजिए मैं किसी को कॉल कर रहा हूँ तो भी आवाज़ नहीं आती है और गाना चलाता हूँ तो भी आवाज़ नहीं आती है, तो यहाँ पे इसका मतलब आपके फ़ोन में लग गया है हेडफोन मोड। कभी कभी ऐसा हो जाता है अपने आप ही कि हमारे फ़ोन में हेडफोन मोड लग जाता है। अब ये सैमसंग के फ़ोन में ऊपर की तरफ शो नहीं होता है, क्योंकि सैमसंग के फ़ोन में अगर हम कोई ईयरफोन कनेक्ट करते हैं तो ईयरफोन का आइकन बना हुआ नहीं आता है। तो आप क्या करिए, इसके लिए इसको आप ठीक कर सकते हैं आसानी से। आपको यूट्यूब पे ढेर सारी वीडियो मिल जाएगी कि हेडफोन मोड कैसे हटाएं, ईयरफोन मोड कैसे हटाएं, आप चेक कर लीजिए। इसके अलावा आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं और अपने फ़ोन को एक बार अपडेट भी कर लीजिएगा, यानी लेटेस्ट अपडेट उसके अंदर होना चाहिए। हो सकता है कोई नया अपडेट आया हो, क्योंकि पुराने अपडेट में कोई प्रॉब्लम हो जाती है, तो यहाँ पे नया अपडेट देते हैं। शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है लाइक करिए और कौन से तरीके से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई कमेंट ज़रूर करें।